Hi guys, thank you for sticking around and welcome to my channel. So I am getting a lot of messages lately on MUJ, that is Manipal University, Jaipur. I usually get two types of questions. First are the type of questions which I get on Manipal University, and second are the type of questions which I get on PhD. So they both are very different topic, and I would address these two topics in a separate video. So in this particular video which you are watching right now, I would be talking about Manipal University, and in the next topic I would be addressing PhD and everything related to it. So if you have any questions related to PhD, do comment down in the comment section, and I would be very happy to address your questions. So let us talk about Manipal University. One of the most asked questions is that why private university? So let me give you a little background. I have done my graduation from Central University and post-graduation also. Both of them are from Banaras Hindu University, and I have a very good academic background. I would not go in details, or else you would think that I am bragging about it. No, I have done enough in my previous videos, but yeah. I have done both my previous degrees from PHU, and a lot of people ask ki why have you come to Manipal University. See, PhD, I am doing PhD from Manipal University. Okay, so PhD is my last degree. Okay, uske aage koi padhai nahi hoti hai, theek hai, and hoti bhi hogi to mujhe karni bhi nahi hai. So PhD is my last degree, and I wanted to do from a very chilled out environment. And what I mean by chilled out is that I have seen Central University कि बहुत कंपटीशन होता है स्टार्टिंग फ्रॉम द एंट्रेंस एग्जाम, क्योंकि रिजर्वेशन होता है एंड एवरीवन इज थ्राइविंग टू गेट एडमिशन इन सेंट्रल यूनिवर्सिटी. ओके, तो वो माहौल होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी का. वेयर एज इन प्राइवेट यूनिवर्सिटी इट इज़ अ वेरी चिल्ड आउट. वहाँ पे कोई रिजर्वेशन नहीं होता है, कोई ऐसा लाइक हार्ड कोर कॉम्पिटिशन नहीं है. सो या, and the second question which is asked a lot is why Manipal University Jaipur and why not the main Manipal. Iska bahut basic sa simple sa answer hai, that is money involved. Theek hai, jitna bhi mera Manipal University ka jo course hai, PhD ka course plus flat ka, cab ka, ya upar niche jo ghumne jana hota hai, iska just double kar do to main Manipal mein lagta hai. So I was like ki Manipal University Jaipur hi better hai. Also मेन मणिपाल में थोड़ा कल्चरल डिफरेंस हो जाता बिकॉज वो साउथ में है. इवन दो आई एम अ हाफ साउथ इंडियन, बट स्टिल क्योंकि मैं मोस्टली नॉर्थ में ही रही हूँ, सो आई वुड प्रेफर अ नॉर्दर्न कल्चर एज कम्पेयर टू अ सदर्न कल्चर. दैट्स इट. एंड द थर्ड क्वेश्चन विच आई कम अक्रॉस आर वुड यू रिकमेंड मणिपाल यूनिवर्सिटी. सी, इट इज़ अ वेरी सब्जेक्टिव आंसर. ओके, आई हैव हैड पीपल हु से कि भाई मणिपाल यूनिवर्सिटी में जाके मैंने सबसे बड़ी गलती कर दी, एंड देर आर पीपल हु आर इन लव विद मणिपाल यूनिवर्सिटी. सो इट इज़ अ वेरी सब्जेक्टिव आंसर. हाउएवर आई वुड ट्राई टू आंसर दिस अ वेरी ऑब्जेक्टिवली. ठीक है, पहली चीज़ है कि अगर आपका जो डिग्री है दैट इज़ द फर्स्ट डिग्री, आई मीन यू आर जस्ट आउट ऑफ योर स्कूल, एंड ग्रेजुएशन के लिए आई वुड रिकमेंड कि गो फॉर अ सेंट्रल यूनिवर्सिटी, बिकॉज सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ए, इट वुड ऑब्वियसली लुक गुड ऑन योर CV. ठीक है, एंड सेकेंडली देर इज़ अ सेंस ऑफ सेल्फ एस्टीम अटैच्ड व्हेन यू हैव डन व्हेन यू हैव हैड एन ऑल इंडिया रैंक. ठीक है, जब आप वहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम बैठते हो, पूरे इंडिया से लोग बैठे होते हैं, एंड तब आपका होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, तो ऑब्वियसली सेल्फ रिस्पेक्ट होती है. ठीक है, बढ़ती, सेल्फ एस्टीम बढ़ता है. वेयर एज इफ
यू आर डूइंग योर लास्ट डिग्रीज फॉर सपोज, अगर मान लो पोस्ट ग्रेजुएशन के आगे आपको नहीं पढ़ना है, या मेरी तरह पीएचडी के आगे आपको नहीं पढ़ना है, देन आई वुड रिकमेंड कि येस डू इट फ्रॉम मणिपाल यूनिवर्सिटी, बिकॉज मणिपाल यूनिवर्सिटी का जो एनवायरनमेंट है इज़ वेरी गुड. यू विल इन्जॉय एवरी सेकेंड यू स्पेंड इन द मणिपाल यूनिवर्सिटी कैंपस. सो या दैट इज़ वॉट माई आंसर वुड बी. And the next question is, how is the curriculum, syllabus and the professors in Manipal University? Iska mera khud ka experience hai ki, you know, I went to a library and I picked up a book aur usme ek koi semester ka paper rakha hua tha, theek hai? And when I went through the paper, wo usme se aisi cheez thi ki agar main bhi likhu na, koi 15 marks ka question tha and इट वॉज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट आई वॉज लाइक कि 15 मार्क्स में हम इसमें क्या लिखेंगे, यू नो, ऐसा कन्फ्यूजन था. तब फिर मुझे समझ में आया कि द ओनली वे द प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कम्पीट विद सेंट्रल यूनिवर्सिटी इज बाई हैविंग अ ग्रेट करिकुलम और बाई हैविंग अ वेरी स्ट्रॉन्ग सिलेबस. जो पढ़ाया जाता है बच्चों को ना इन प्राइवेट यूनिवर्सिटी, दैट इज एट पार विथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी. सेंट्रल यूनिवर्सिटी इज़ हलवा, पता है? येस, उनका एंट्रेंस एग्जाम बहुत टफ होता है, बट जो सिलेबस होता है दैट इज़ वेरी ईजी एज कम्पेयर टू प्राइवेट यूनिवर्सिटी. सो इफ़ यू वॉन्ट नॉलेज, ठीक है, तो नॉलेज आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ज़्यादा मिलेगा एज कम्पेयर टू सेंट्रल यूनिवर्सिटी. एंड येस, इट इज़ अ वेरी, यू नो, ब्लेटेंट ओपन सच्चाई है कि गवर्नमेंट, यू नो, ऑफिस में या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में कितने थकेले लोग होते हैं, ठीक है, बट एज कम्पेयर टू प्राइवेट यूनिवर्सिटी या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में पीपल आर ऑन देयर टोज एंड उनकी जॉब सिक्योरिटी नहीं होती है. सो दे नो कि अगर मैंने कुछ गलत किया तो मैं निकाला जा सकता हूँ. सो इसलिए द प्रोफेसर्स ऑल्सो आर वेरी अप टू डेट एंड दे नो फॉर देयर टीचिंग and they are, you know, like very good with terms of their subject matter. One good thing and one bad thing about Manipal University is, good thing is that it is a very good university. The curriculum, the professors, the infrastructure, the management, everything is on top and the environment is also very chilled out, okay? And one bad thing is the timings, okay? Mehne 9 to 5 या कॉर्पोरेट जॉब छोड़ी इसीलिए, बिकॉज यू नो आई वॉन्टेड टू हैव टाइम फॉर माई सेल्फ वेर आई एम एबल टू डू, यू नो, यूट्यूब ऑल्सो, आई हैव अदर स्किल्स ऑल्सो विच आई वुड लाइक टू डेवलप. बट जब से मैं मणिपाल यूनिवर्सिटी में गई हूँ, आई एम नॉट एबल टू डू इट, बिकॉज उसका जो टाइमिंग है दैट इज 9 to 6, ओके, विच इज़ words. Like in the initial weeks I used to cry, I used to come back to my flat and I used to cry my eyes out and mere andar ye thoughts bhi the ki main shayad chhod do, because kya hai na ki maine school and mera jo post graduation in sab saalon mein I used to be back home by 2 or maximum 3, okay, but yahan pe 6 बजे छुट्टी होती है एंड 7 बजे तक मैं फ्लैट में आती थी, तो बहुत बुरा हाल होता था. बट नाउ आई एम यूज्ड टू इट, ओके. एंड या दैट वाज ऑल अबाउट दिस वीडियो एंड आई रियली होप दैट यू एंजॉयड इट. प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू बोथ ऑफ माय चैनल एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.